عليكم ورحمة الله وبركاته. نعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى في كتابه العزيز، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، نون والقلم بما يسطرون، ما أنت بنعمة ربك بمجنون، وإن لك لأجرا غير ممنون، وإنك لعلى خلق نظيم، صدق الله العظيم. یہ سورہ قلم کی چار آیتیں ہیں، گزشتہ جمعہ بھی آیتیں آپ کے سامنے آئی تھی. نون اور قسم ہے قلم کی جس سے لوگ لکھتے ہیں. اللہ تعالیٰ جو ہے قلم کی قسم کہے گئے ہیں. نون تو حروف مقطعات ہے، اس کے معنی اللہ ہی جاننے والے. نون والقلم اور قسم ہے قلم کی، وما یسطرون جو لکھ رہے ہیں اس کی قسم ہے. ما انت بنبی مجنون، آپ اپنے رب کے فضل و کرم سے آپ دیوانے نہیں ہیں، جیسے کچھ لوگ کہتے چلائیں. وہ ان لگ اجر غیر ممنون، آپ کے لیے ایسا اجر ہے جو کبھی ختم ہونے والا اجر نہیں. وہ ان نقل اعلیٰ خلق نظیم، آپ اخلاق کے سب سے اعلیٰ درجے پر. تو یہ باتیں ہیں کہ اللہ کے رسول کے اخلاق وعدات کیا تھے، بہت تفصیل کے ساتھ احادیث میں ہے. سیرت کتابیں بہت ہوئی تو ہیں سب ڈیٹیل، لیکن احادیث کی روشنی میں چلی باتیں میں گزشتہ مرتبہ پیش کیا تھا. تو قلم کی قسم کیوں کھائی اللہ تعالیٰ نے؟ تو قلم کی کچھ ہونے والا اللہ تعالیٰ نے پہلے قلم پیدا کیا. اول ما خلق القلم، قلم پیدا کیا، پھر کہا کہ قلم سے لکھ، کیا لکھوں، جو کچھ ہوا ہے سب لکھ دے بس. تو یہ پہلے سے اللہ تعالیٰ کے اس میں فیصلے میں کہ آپ نبی ہیں، ان کے بولنے سے کیا ہونے والا، دیوانے ہیں وہ، ان کے بولنے سے کچھ ہونے والا نہیں. تقدیر الہی کا فیصلہ آپ کے حق میں ہو چکا ہے کہ آپ نبی ہیں. لگ گئے تھے، میں اس وقت بھی نبی تھا جبکہ مجھے نبوت اس وقت دی گئی جبکہ ابھی آدم علیہ السلام مٹی اور پانی میں تھے، ان کا پتلا بھی تیار ہوتا اس وقت ہی. اللہ تعالیٰ یعنی اللہ تعالیٰ کا فیصلہ یہ تھا کہ جو ہے آخری نبی پیدا کریں گے، محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو آخری نبی بنا کر بھیجیں گے، سب سے افضل نبی بنا کر بھیجیں گے. یہ تو اللہ تعالیٰ کا پہلے فیصلہ ہے، ان کے کہنے سے کیا ہوتا ہے. تو یہ قلم ہوا. پھر دنیا میں جو کچھ بھی لکھا گیا ہے، جو کتابیں لکھی گئیں، لوگوں نے الٹی سیدھی باتیں جو کہتے تھے وہ لوگ، تو دیکھو دنیا میں جو سیرتیں لکھی گئی ہیں، لوگوں کے جو ہے کریکٹر لکھے گئے ہیں، تو سب سے اعلیٰ کریکٹر کس کا ہے؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا ہے. ایک چیز بھی دیوانگی کی نظر آتی کہاں پر؟ کوئی چیز دیوانگی کی نظر نہیں آتی. تو قلم کس بات کی گواہی دے رہا ہے؟ قلم سے لکھی ہوئی تحریریں کس بات کی گواہی دے رہی ہیں؟ کہ آپ اخلاق کے سب سے اعلیٰ درجے پر. لوگوں نے بہت انداز سے اللہ کے رسول کی تعریف کی ہے، تو ان کی تعریف سے اللہ تعالیٰ خود بولے نا، وہ نے کہا اللہ خود کی نظیم. تو اخلاق کے سب سے اعلیٰ درجے پر پیدا ہی کیا گیا اللہ تعالیٰ نے، ویسے اللہ نے پیدا ہی کیا ویسے. اللہ بھی کہتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے مجھے جسمانی لحاظ سے اور اخلاق کے لحاظ سے سب سے اعلیٰ درجے پر پیدا کیا. اب اللہ تعالیٰ نے ایسا پیدا کیا آپ کو، کوئی کجی، کوئی ٹیڑھا پن، کوئی افراد تفرید، کوئی جو ہے کسی طرح کی جو ہے کیا کہنا چاہیے، اخلاق کے لحاظ سے کمزوری آپ میں نہیں تھی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم. تو احادیث میں ایک پورا باب ہے اللہ کے رسول کے اخلاق کے بارے میں، گزشتہ دو حدیثیں شاید میں نے پیش کی تھی. تو صحابہ کرام جو بہت قریب سے دیکھنے والے تھے، عائشہ جو قریب سے انہوں نے بیان کیا، تو وہ جو قریب سے دیکھنے والے تھے راجن دیکھتے تھے. عن انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ يحدث عن النبی صلی اللہ علیہ وسلم انہ کان یعود المریض ویتلو الجنازۃ ویجیب دعوۃ المملوک ویرکب الحمار ولقد رأیته یوم خیبر علی حمار لیفہ ختام من لیف. انس رضی اللہ تعالیٰ جو آپ کے خادم خاص ہیں، انہی کی باتیں مجھ سے پیش کیا تھا کہ 10 سال خدمت کیے، جب 8 سال آپ کی عمر تھی، جب اللہ کے نبی ہجرت کی 8 سال کی ہوئی تھی، ان کی ماں لا کے پیش ہیں، اللہ کے بچے خدمت کے رکھ لیجیے. کہتے ہیں کہ 10 سال میں اللہ کے مجھے کبھی اف تک نہیں کھائے. ادھر بچہ کیا کرتا ہے، کتنی جو ہے غلطیاں ہو سکتی ہیں بھائی، کہ نہیں 10 سال تک اس کو کچھ بھی ٹوکنا، ایسا کیوں کیا، ویسے کیوں کیا، کچھ بھی نہیں کہا.
तो गुज़िश्ता मरतबा हुआ हदीस आपके सामने मखलिली चैन फालतू लिमा फल लिमा लाफ ऐसा क्यों किया, ऐसा क्यों नहीं किया, कभी अल्लाह किसी ने नहीं कहा। तो वो बयान करते हैं कि जो है अल्लाह के रसूल जो है मरीजों की आदत क्या करते थे, यऊदुल मरीज व यतबुल जनाजत, जनाजों की मशाअत जनाजों के साथ जाते थे। मैं इतना बड़ा आदमी हूँ, इतना बड़ा इंसान हूँ, मैं क्यों जाऊँ, ऐसा नहीं था। ठीक है, किस सतह से अल्लाह के रसूल जो काम करते थे। फिर उसके बाद जो है वजीब दावतुल ममलूक, गुलाम भी दावत देता चले जाते थे। गुलाम भी अगर कोई आदमी है ममलूक आदमी को दावा देता था तो जो है उसकी दावत कबूल कर लेते थे। वो यार कबूल हिमा गधे पर सवारी करते थे, गधा तो लब है हमारे पास है, लेकिन इसलिए सीरत ने कहा क्या लिखा, उसको गधा मत को हिमार को, वहाँ गधा नहीं होता बल्कि हिमार होता है। तो गधे पर भी सवारी, वक़्त रहे तो रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल हिमारी योम खैबर व खिताउ मिन लीफ, खैबर जो बहुत बड़ा सब गढ़ था यहूदियों का बहुत दिन से, उसके बाद फतह हो गया, बहुत बड़ा मालिक नहीं हो गया। तो उस दिन तो अपना जो है शान शौकत दिखाने का दिन था ना फतेह के बाद, उस वक्त ये लगन गधे पर सवार है और गधे की लगाम की है, वो छाल की बनी हुई खजूर की छाल की लगाम बनी हुई। देख रहे आपकी सादगी आपकी ये जो है अलग शानदार घोड़े पर बैठ सकते थे, फोटो बैठ सकते थे। मैंने देखा करें कि जो है अल्लाह के रसूल गढ़े पर कैसे सवार हैं उस वक्त। तो ये अखलाक जो है अल्लाह के रसूल की, हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा, आयशा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा قالت كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يخصف ناله يخيط ثوبه ويعمل في البيت كما يعمل أحدكم، كان بشرا من البشر يخلي ثوبه يهدي وشاته ويخدم نفسه. عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتی ہیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جو ہے اپنی جوتیاں خود گانٹ لیتے تھے، خدمت کرنے کے لوگ تھے لیکن اپنا کام آپ کرتے تھے، تو اب اپنا کام کرنا آدمی کو بہت وہ دکھتا ہے، اے خدمت کرنے والے تھے دیکھو خدمت کرنے کا موقع اور بات ہے، لیکن اللہ کے رسول جو ہے خود اپنے کام اپنی جوتیاں آپ گانٹ لیتے تھے، وہ خیت و صوب اپنے کپڑے سی لیتے تھے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، यामलू फी बैती कमा यामल हदकुम, घर में जैसे लोग आप लोग जैसे घर में काम करते हैं अलग लोग काम करते हैं घर के अंदर। वो कान बशर मिन अल बशरी, आप इंसानों में से एक इंसान थे। ये देखो क्या बयान कर रहे हैं आयशा रज़ी अल्लाह तआला, आप इंसानों में से एक इंसान थे। ए मैं बहुत बड़ा, मैं बड़ा नबी हूँ, मुझे कुछ ये नहीं करना है, मैं हाई लेवल की नहीं हूँ, इससे बढ़कर क्या अखलाक हो सकते हैं अलग। तो थोड़ा सा आदमी कुछ हो जाने के बाद कुछ भी करना चाहता नहीं हुआ, कुछ भी करना चाहता है आदमी कुछ भी नहीं करता, अल्लाह के रसूल तो अल्लाह के पास सबसे बड़े अल्लाह के रसूल। यफली सौ बहु यह लुबुशात हो जुए पड़ के दिखे थे। तो ये जिस शायर ने लिखा है, जिस शायर ने ये जुए ने किया, जुएँ आपको नहीं होती, ये कीड़े मकोड़े वगैरह आपको सताया नहीं करते थे, ये भी आपके कुछ अहम सिफात में से है। लेकिन दूसरे लोग जो आते थे पता नहीं, अब वो ऐसे सिविलाइज लोग नहीं थे ना, जुए वगैरह किसी की हो सकती तो दूसरे जुए क्या पड़ गए निकल जाते अपने कपड़ों के अंदर, अपने जुए निकल कर लेते थे, बकरियों का दूध धो लेते अल्लाह के रसूल। वो यखदिमो नफ्स, वो अपने काम अपनी खुदमत खुद कर लेते थे अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। आयशा रज़ी अल्लाह तआला फरमा रही है इससे ज़्यादा क्या हो सकता है, तो रात दिन देखने वाली थी। अनायशा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा क्या करें, माँ ज़रब रसूल सल्लम शेन कत इमरातन खादिमन इल्ला युरीदुफ़ी सबीलिल्लाहि, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो है किसी को नहीं मारा, किसी शेख को आपने नहीं मारा, किसी खादिम को या किसी औरत को किसी का आपने नहीं मारा, मगर एक युरीदुफ़ी सबीलिल्लाहि अल्लाह के राह में निजात करते हुए मारना पड़ा था। उमय बिन खलफ जो बहुत बड़ा दुश्मन था देंगे, उसने आपने खुद उसको कतल किया, मारा बहुत चीखा बहुत चीखा, बस आपने तलवार लगा दी, गर्दन में तलवार लगा दी, मर गया। तो अल्लाह के रहमत जिहाद करना, ये ऐसे नरम दिल भी नहीं थे कि जो अल्लाह के रहमत ना करें, ये भी नहीं किसी को मारा नहीं ये बात है, लेकिन हाँ कभी कभी जानवरों को सवारी चलाते वक्त कुछ मारना ये तो और बात है,
शायद वाकई में लोगों को मालूम होगा कि इसे सवारी जो है मार रहे थे, एक साहबी थे उनको मार लगा। तो अल्लाह के रसूल जब आखिरी आपका यह था, दो चार दिन जब बाकी थे, मुझे मस्जिद ले चलो, मस्जिद मस्जिद लेकर आए लोग। लोग आने के बाद जो है पूछा कि जो है कि अगर मैं किसी के साथ जो है मैंने कुछ ये किया है तो अब आज ही मुझे बदला ले दे, कल ना रखे। किसी को बुरा भला का है, किसी को मारा पीटा है, किसी को लेन देन है तो आज ही मुझे कर ले, कल के ना रखे। सब लोग तो ऐसे बोलते समझे कि अल्लाह के रसूल शायद अब गुजरने वाले हैं, सब पर सन्नाटा छा गया। मैं अब एक साथ उठ खड़े हो गए, अल्लाह के रसूल आपने मुझे मारा था, उनको मारना नहीं था असल में, उस जानवर को मारते उनको लग गया था। आपने अच्छा तो मुझे था नहीं, उस वक्त मेरे जो है कुर्ता नहीं था, मैं नंगा था, उस वक्त मुझे मार लगा। अच्छा मैं कुर्ता निकालता हूँ तुम आ जाओ, अल्लाह की कुर्ता उठा दिए थे, जाके जो मुहर नबूत चुनना शुरू कर दिया, अल्लाह की तुम्हें क्या मारने वाला था, जो मैं तो चाह रहा था कि आपकी मुहर नबूत को चुन लो। माँ नील मीनुषे उन कत्तू फंतकाम मिन साहिबी, किसी से भी आपको कोई तकलीफ नहीं पहुंची अल्लाह के रसूल। माँ नील मीनू शेवन कत, कोई चीज़ कोई तकलीफ आपको किसी को नहीं पहुंची। इल्ला अई यंतकिमु, किसी को जो है पहुंची है तो वो अल्लाह की राह में जो है हुदूदुल्लाह के अंदर, इल्ला अन युनहक हुरमातिल्लाह फयंतकू मिन साहिबी लिल्लाह, अल्लाह की राह में अगर किसी को जो है करना है, यानी अल्लाह की राह के अंदर जो है अल्लाह के हुदूद जो मुकर किए गए हैं उन हुदूद के अंदर अगर जो है कुछ करना है तो जो है। वो एक औरत थी जिसके जो चोरी करती थी, चोरी करके जो है मुकर जाती थी, अब उसकी चोरी मालूम हो गई उसके बाद, तो अल्लाह के पास ले आए उसको। उसामा बिन जैद, जैद जो आपके थे ना अल्लाह के उनके आज़ाद करदा गुलाम थे, वो थे सब कुछ थे, बहुत जाने वाले थे, तो वो जो है उनके बेटे उसामा, उसामा को अपनी गोदी में ठहरते लगे वालों में, इनके नाक साफ करते थे, कौन करेगा कोई करता होता, उसामा को गोदी में ठहरते थे, नाक साफ करते थे, तो बहुत प्यारे थे हिब्ब रसूल सल्लम अल्लाह के, बहुत प्यारे थे। एक गोद में इनको बैठा लेंगे, एक गोद में हसन को बैठा लेंगे, कौन ऐसा किरदार पेश कर सकता है बताओ। तो उनको बोले जरा पूछो औरत के बारे में, तो जाके बोले तो अल्लाह को एकदम गुस्सा आया, सुनो तुमसे पहले उम्मतें जो है जो कोई शरीफ आदमी अगर ये करता था तो अल्लाह की हुदूद को उसे माफ़ कर देते, और जो है कम दर्जे का आदमी करता था उसको अल्लाह की हुदूद जारी कर देते। खुदा कसम अगर मोहम्मद की बेटी फातिमा की चोरी करके उसके हाथ काट डालते थे, उसका हाथ काट डाला गया। इल्ला अयुनक मिन हुरमातिल्लाह फयंतकिबू, आपने इंतकाम लिया लिल्लाह, अल्लाह के लिए इंतकाम लिया। तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के किरदार, तो और हदीस में आता नबी हुरैरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु क़ाल क़ाल रसूल सल्लम बुयिस्तु लि उतम्मिम हुस्न अल-अख़लाक़, अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह से रिवायत है कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, मुझे अल्लाह ने इसलिए भेजा है कि अखलाक अच्छे अखलाक की तकमील करके दिखाऊं, उतम्मिम तमाम करूं अखलाक, अच्छे अखलाक की तकमील करके अच्छे अखलाक को जो है का नमूना बन के दिखाऊं। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ऐसा करते, फिर उन्हीं से रिवायत में आता है अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अकमलुल मोमिनीन ईमानन अहसनुहुम खुल्कन, तुम्हें सबसे ईमान के लिहाज से अकमलुहुम अकमलुल मोमिनीन, ईमान के लिहाज से कामिल वो लोग ईमान वाले हैं, अहसनुहुम खुल्कन जिनकी अखलाक अच्छी, वही सबसे अला दर्जे के लोग। अब ये सब चीज़ें दिख रही हैं, अखलाक तो एक ही बात नहीं है, स्थिति से अभी अभी बहुत सारी चीज़ें आ रही हैं अखलाक के बारे में, बहुत कुछ अल्लाह के रसूल सल्लम की जो चीज़ें हैं सहाबा कराम ने जो महसूस किया उम्मत के सामने रखा। अल्लाह के रसूल सल्लम जो है एक किसी यहूदी से कर्ज लिया था, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक यहूदी आदमी से कर्ज लिया, आलिम था जो नाम नहीं लिखा रिवायतों के अंदर, अली रज़ी अल्लाह से रिवायत किया गया है, तो उसने जो है वो अभी कुछ वक्त था उसका, नहीं मुझे जनाब ज़रूरत है मुझे बैठ पड़ा वहाँ से,
क्या करेंगे, क्या करूँ, मेरे पास तो नहीं है फिलहाल, अभी तो वक्त, अभी वक्त है तुम्हारा कब्जा करने के लिए, क्योंकि वही कुछ टाइम था। नहीं मैं आपको जान नहीं दूँगा, आप कब्जा के बने जाएंगे, बैठे अल्लाह मस्जिद में बैठ गए, क्या कर सकते। फसल रसोल्ला जहर वल असर वल मगरिब वल ईशा, सब चार नमाजें, फिर सुबह रात भर बैठे रहे, फिर सुबह बस अल्लाह तदा सुबह की नमाज़ पढ़ी। सुहा क्या हुआ है, घर तो बाजू था लेकिन इससे कुछ की बात नहीं, लेकिन घर जाना चाहिए ना अल्लाह के रसूल। सब लोग उधर हैं, क्या हुआ क्या, अलग लाए नहीं पता था। सहाकर बोले मालूम हुआ कि आदमी ऐसा जो है बैठा है वहाँ, जाने नहीं तुमको बोला इसलिए बैठे अलग रसूल भी, उसको डरा रहे थे उसको, कर चला ऐसा मत करो, बोले वो जो है साहब हक है, उसको हम डरा सकते नहीं, बोले मैं उसका मखलूज हूँ, उसको तुम मत कुछ मत कहो। सहाकर डरा रहे, ऐसा क्यों पकड़ के बैठा, तो जस्ट जीते जाओ, नहीं टाइम है अभी, वो है टाइम वक्त वक्त था ही नहीं, किसी मोहित का समत करो। बोलो सुबह होते आके अशहद अल्ला इलाहा इल्लल्लाह व अन्नक रसूलुल्लाह, वैसे अल्लाह के सबके महबूद नहीं, आप अल्लाह के रसूल। मैंने जो पढ़ा था तौरात के अंदर जो सिफात पढ़ी थी, वो मैं जो है मेरे कर्जे के लिए, रुपये के लिए नहीं किया, मैं सिर्फ ये देखने के लिए कि वहाँ जो है आपके अखलाक का नमूना था, लैसा बिफज़्ज़िन वला ग़लीज़िन वला सख़ाबिन, ये सब आपकी सिफात जो थे ये उनकी पैदाइश जो है मक्का में होगी। मौलद हो बिमक्कत व मुहाजर हो इधर तीबत व मुल्क हो फिश्याम ले सभी फजिन वला गलीजिन वला सखाबिन लसवा। तो तौरात में जो मैंने आपकी सिफात पढ़ी थी कि जो है सख्ती करने वाले, गाली देने वाले, हाँ और जो है चीखने चिलाने वाले, देखो वो अखलाक देखने के बाद तो मैं वो देख रहा था, चाह रहा था कि आप अखलाक को देखना है, उसके लिए मैंने आपको रोका, और कुछ भी नहीं जो है मैं माल के लिए नहीं किया, मैं इस बात बेशक आप अल्लाह के रसूल। फिर देखो कहते जो है ये सब बयान किया, तौरात किस तरह से आपकी सिफात हैं वो देख लिया मैंने, तो मेरा माल मैं बहुत अल्लाह ताला ने मुझे माल दे, लो मेरा माल सब अल्लाह के राह में मिलेगा। तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अखलाक के सबसे आला दर्जे पर थे, तो और सारे इंसानों के लिए आप जो है नमूना बनने के लिए आए थे। सर अल्लाह ताला ही करें कि सर वही नकल आला फुल के नजीर, बेशक आप अखलाक अल्लाह ताला ही बोल रहे हैं, अखलाक क्या आप अलग करते पड़े। तो हम जो ईमान लाए हैं आप पर, तो ईमान लाने के बाद जो है अल्लाह के अल्लाह ताला ने हमको जो है ऐसे रसूल दिए हैं जो अखलाक का लाना मनाते, तो उसके कुछ तो परतो आना चाहिए हम लोग, देख रहे हैं मुसलमान जो है आज किस तरह से अखलाक से गिरे हुए हैं। हाँ ये अखलाक की ताकत है जो लोगों को फतह कर लेती। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब मक्का फतेह हो गया, सब लोग जो 10,000 उस वक्त सहाबा कराम के लेके आप आए थे, तो ये लोग बिल्कुल सरेंडर हो गए, मक्का के लोग चाहते तो जो है इनके जो है मैसाकर कर सकते, सब लोगों को जो कर सकते थे। पूछे वो लोग क्या जो है जानते हो तुमसे क्या सलूक करने वाला हूँ, दूसरे लोग जैसे उनको मालूम था ये सब जालिम हैं, अल्लाह कुछ इसको खतर करेंगे, उसे सब ये कर रहे थे, सोच रहे थे। अलयौम यौमुल मुल्हमा, आज तो पर जो है हड्डियाँ जो है गोश्त उड़ा देने का दिन है, कतल वारदगिरी करने का दिन, शादी कर रहे थे, मैं तो मत कहो आज जो है यौमुल मरहमा है, रहमत करने का दिन है। जो दूसरे सहाबा कराम थे जिनको मालूम नहीं था कि अल्लाह क्या करने जा रहे हैं, ये सब जालिम है लोग, ऐसे जालिम सब ठहरे हुए, बल अलियोम यमुल मरहमा, आज तो रहम करने का दिन है, जानते मैं तुमसे क्या सलूक करने वाला हूँ। तो उनको मालूम था कि अल्लाह के रसूल क्या है, जो है आप हमारे भाई हैं और हमारे भाई के बेटे हैं, तो क्या कि हाँ मैं तुमसे वही बात कहूँगा जो यूसुफ अलैहि सलाम अपने भाइयों से कही थी, यूसुफ अलैहि सलाम के भाई ले गए कुएं में डाले सब कह रहे ना सलाम। तो जब बाद में मालूम हुआ कि बादशाह बन के बेटे हैं, तख्त पर तो जाके अनाज खरीदे रहे थे वो, तो उसके बाद पूछते हैं तुम जानते हो तुमने यूसुफ के साथ क्या किया था, यूसुफ उसके भाई के साथ, एकदम देखने के बाद मालूम हुआ कि सुनने के बाद क्या आप ही यूसुफ हैं, अंत यूसुफ, हाँ मैं यूसुफ हूँ, ये मेरा भाई है। बेशक अल्लाह ने आपको बुजुर्गी दी है, वाकई हम खताकार थे वो थे, बोले जाओ आज तुम पर कोई गिरफ्त नहीं, जाओ मलामत कर सकते थे ना उनको,
तजरीज कर सकते थे कैसे ना, हजार लोग हो तुम, है ना, मुझे ऐसा किया तुमने, शुरू से बयान कर सकते थे, वो में डाला मुझे, वो किया, वो सता सब सब पूरे एक यहाँ से वहाँ तक सब लंबी दास्तान सुना सकते थे। ला तसरी बल आज तुम पर कोई गिरफ्त नहीं, कहा उन्होंने। तो मैं वही कहता हूँ जो यूसुफ अलैहि सलाम भाई सीखते, ला तसरी बल आज तुम पर कोई गिरफ्त नहीं, तुम सब आज़ाद हो, अमतुल्फा तुम सब आज़ाद हो। तो ये आपकी जो है रहम, जनरल एमनेस्टी जिसको इंग्लिश में बोलते हैं, वो आपने दे दी। सब बिल्कुल जाना उधर वहाँ जो वसूल करना, आपके घर में जाना वसूल करना करना। तो लोग जो बोलते हैं तलवार से फैला इस्लाम, तलवार से फैला के, कुछ लोगों ने ऐसा इस्लाम को बदनाम करने के लिए ये उड़ा दिया, इस्लाम तलवार से फैला, तलवार से फैला। उस वक्त तो सब जब थे ऐसे बिल्कुल मसा कर सकते हैं लोग, एक लख चलो लोग सब ख़त्म कर रहे हैं लोग, उन्होंने इतने साल 10 साल और 13 साल और 10 साल 23 साल जो जुल्म अलग अलग शायद सब लोग मौजूद थे, सबको ख़त्म कर। तो आपकी नीयत की जो रहम की जो ये किया आपने अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सबके दिल को मोह लिया, जाओ तुम सब आज़ाद हो, अंतुम तुलका सब तुमको सब आज़ाद, सब जाते हो गुसल करते हो तुलना पड़े, सब जाते हो तुलना पड़े। तो ये जो है अल्लाह के रसूल के किरदार। तो इस तरह से मुसलमान अल्लाह के सहाबा कराम भी जहाँ जहाँ जाते थे उनके अखलाक किरदार को देख कर लोग जो है मुतासर हो जाते थे। जब वहाँ गए मुल्क रूम चले गए सहाबा कराम, तो जब किसी तो उनकी सब ईसाई औरतें खूबसूरत थी, तो कोई उनका यानी आके बोलता हूँ क्या तुम्हारे सिपाही के आंखों में कुछ खराबी है क्या, तो क्या नहीं कहा भाई, इतनी औरतें नज़र उठा के देखते हैं क्या बात है, कुछ खराबी है आंखों में रखो, ये नज़र को बचा रहे हैं, बदलजी से बच रहे हैं, तो बोल रहे हैं कि तुम्हारे आगे तुम्हारे सिपाही क्या खराब नज़र आती है, देखते नहीं हो खराबी क्या, ये तो खूबी, ये तो उनकी खूबी है। तो मुसलमान ने जो वादा किया था कि यहाँ नहीं रहना है, उनके हुक्मरान जालिम थे, ये मुसलमान रहम करने वाले थे, वो दुआ कर रहे हो ईसाई लोग अल्लाह इनको हमारा हुक्मरान बनाए दो, अपने मज़हब के लोगों को अपने कौम के लोगों को छोड़कर ये दुआ कर रहे हैं अल्लाह तो ये जो लोग हैं इनको हमारा हुक्मरान बना दिए, कौन करेगा, वो कर सकता क्या, अपने कौम के लोगों को छोड़ के ये दुआ अल्लाह इनको हमारा हुक्मरान बना दे, किसी उसको करने वाले नहीं, किसी की किसी औरत को मारा नहीं, किसी को वो करने वाले नहीं, बिल्कुल जो है एक साहबी से जो है किसी मुजस्मा था किसी उनके उसका उसका उसकी नाक कट गई थी, मुजस्मा था जाते वो कुछ मार देंगे निकल गए, तो जाके बोले अच्छा अबू बदर जरा जिला कर लेंगे, तो बोले कि मेरी नाक कट, बोले उसके बोले खबर तो क्या कैसा पेश कर रहे हैं अपने आप, कुछ पेश करेगा। तो मुसलमानों के जो है अल्लाह के रसूल और सहाबा कराम जो तरबियत हुई थी अखलाक के लिहाज से, तो उसने जो है पूरी दुनिया को जो मोहब्बत पाते आलम, ये आपकी मोहब्बत ने आपके राम ने पूरी दुनिया को जीत लिया। तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अखलाक के बारे में बहुत तफसीलात हैं, किस तक मैंने आपके सामने गुज़श्ता भी पेश किया था, इसलिए पेश किया हूँ। तो ये अखलाक हम सब लोगों को सामने रखकर हमारी ज़िंदगी बनाना है। लखबकान लकुम की रसूल्लाह उस वक्त नसना, अल्लाह के रसूल तो एक मुकम्मल नमूना मॉडल है, खुद अल्लाह तआला ने बयान किया है, मॉडल बना के पेश किया है, तो हम दूसरे मॉडल देखने जा रहे हैं। बहुत सारे लोग मॉडल बनाते हैं, किसी को मॉडल बना सकते नहीं, अल्लाह के रसूल इस पर सवा था, अल्लाह के पास सवा था, क्योंकि वो उनकी तरबियत याफ्ता थे, तो उनका मकाम वो था। तो अल्लाह ताला मुझे आप सब लोगों को सल्लम के नबी पर चलने की तौफीक अता फरमाए। तो आखिर दावत।